दोस्तों ये लड़की कितनी चालाकी से रुपया चुराती है, चलिए देखते हैं। तो दोस्तों ये लड़का जब नोट गिन रहा होता है तभी इसकी बीवी लड़के के पीछे टैप लगा देती, जिससे सारे नोट टैप में चिपक जाता है। फिर लड़की अपने पति को बोलती है, आज हमारा फर्स्ट एनिवर्सरी है तो मैं तुम्हारे लिए गिफ्ट लाई हूँ। लड़का बोलता है, मैं तो भूल ही गया था। फिर लड़की बोलती, तो ठीक है मैं जाती हूँ, मुझे बाहर जाना है। लेकिन तभी लड़के के छोटे भाई आ जाता है और बोलता, भैया ये ना आपके पैसे चुरा कर भाग रही है। लड़की बोलती, मैं तुम्हें चोर नजर आ रही हूँ। तभी लड़का का छोटा भाई बोलता है, अच्छा अभी दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। और बोलता है, तुम्हारे हाथ में पोलियो हो गया है क्या, हाथ पीछे क्यों छुपा रही हो, हाथ दिखाओ। दोस्तों जैसे ही लड़की अपने दोनों हाथ दिखाती है तो उसका पति बोलता है, तुम अपने ही घर में चोरी कर रही हो, और उस लड़की को तलाक दे देता है।